नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा तुलसी युक्त अडोसा कंपाउंड का रिव्यू। दोस्तों, यह 80 साल से आपकी सेवा में है, इसलिए इसका रिव्यू मैं आपको बता रहा हूं। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का अमृत फार्मास्यूटिकल का यह प्रोडक्ट है। कफ सिरप है जो ऑल इन वन नाम से मशहूर है। कफ किसी भी प्रकार का क्यों ना हो, चाहे वो एक्यूट ब्रोंकाइटिस हो, प्रोडक्टिव कफ हो, पीडियाट्रिक कफ हो, स्मोकर कफ हो या फिर अस्थमा हो, चाहे वो एलर्जिक कफ हो, उसका इलाज करने के लिए बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये फॉर्मूला है। तुलसी युक्त अडोसा कंपाउंड इंपेरिकली आप इस्तेमाल कर सकते हो। आपको सिर्फ खांसी हो तो आप बिंदास इसे इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये तुलसी युक्त अडोसा कंपाउंड में चुनिंदा ऐसे नेचुरल तत्व है जैसे कि वसा, यष्टि, तुलसी, मधुरिका, शुंठी, हरितकी, कंटकरी, बूटिका, धताकी, पुदीना और कर्पूरा। दोस्तों, यह एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। दोस्तों, मेरे हाथ में यह 100 ml का सिरप है जिसे मैं आपको खोलकर बताऊंगा। यह रहा बढ़िया क्वालिटी का तुलसी युक्त अमृत अडोसा कंपाउंड, जिसकी कॉस्ट है करीबन 80 रुपीज। मार्केट में 450 ml का यह बड़ा ऐसा अमृत अडोसा कंपाउंड पे अवेलेबल है, जिसकी कॉस्ट है 260 रुपीज। हर घर में ये प्रोडक्ट होना चाहिए, क्योंकि पोल्यूशन इतना है कि खांसी हर किसी प्रकार की क्यों ना हो, उससे आप निजात पा सकते हो। यहाँ पर डोज भी बताया गया है। यहाँ पर देखिए, इन्फेंट से तो 1 से 3 ml 3 या 4 बार आपको देना है, दूध या पानी के साथ में। बच्चों के लिए, चिल्ड्रन के लिए 5 ml देना है 3 या 4 बार, और बड़े व्यक्ति यानी कि अडल्ट इसे 1 या 2 चम्मच ले सकते हैं 3 या 4 बार। इस्तेमाल करने से पहले अच्छे से बोतल को आप हिला दीजिएगा। अमृत फार्मास्यूटिकल का ये प्रोडक्ट अगर आपको खरीदना है तो कमेंट में आपको लिंक मिलेगी, वहां से आप इसे खरीद सकते हैं। रिजल्ट में बेमिसाल ऐसा प्रोडक्ट है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप ओटीसी मानकर इसे ले सकते हैं काउंटर पे जाके। यहाँ पे सिर्फ अमृत होना चाहिए, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे अडोसा कंपाउंड कफ सिरप है, तो आप ये खरीद लेना। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो दी हुई जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।